हेलो दोस्तों, कैसे हो आप। आशा रखता हूँ सब खैरियत होगा दोस्तों। आज दोस्तों मैं इस सब्जेक्ट पर वीडियो बनाने वाला हूँ। मैंने बहुत टाइम पहले ये वूफर स्पीकर मिड वूफर स्पीकर मैंने ख़रीदा था, जिसका मैंने वीडियो भी बनाया था। ये वेस्ट जर्मनी का बनाया हुआ है, काफ़ी महंगा है, करीबन 2500 का एक है। और एक ये रेगुलर है जो लोकल मार्केट में मिलता है, वो है जो करीबन 100-150 रुपये में मिल जाता है, कम कीमत में भी मिल जाता है। तो ये भी 4 ohms 30 वॉट का है और ये भी 4 ohms 30 वॉट का है। तो मुझे ये देखना था कि महंगा वाला और अच्छी बनावट वाला स्पीकर कैसा होता है और रेगुलर जो लोकल मार्केट में मिलते हैं वो स्पीकर का साउंड कैसा होता है। तो दोनों के साउंड का मुझे चेक करना था, इसलिए मैंने सोचा चलो टेस्ट कर रहे हैं तो एक दोस्तों के लिए वीडियो भी बना देते हैं। तो मैं साइड बाय साइड दोनों में इनपुट देख के मैं आपको साउंड सुनाऊंगा, तो आपको पता चलेगा कि दोनों में क्या फ़र्क है। मैंने तो सुन लिया, ये स्पीकर तुरंत ही वोकल और बेस पिकअप कर लेता है और ये स्पीकर काफ़ी धीमा बजता है और ज़्यादा करंट लेता है, वॉल्यूम ज़्यादा खोलना पड़ता है, ये फ़र्क है। और क्लीन आवाज़ ये नहीं देता, ये ज़्यादा क्लीन आवाज़ देता है और परफॉर्मेंस भी अच्छा देता है, इसलिए इसकी कीमत और क्वालिटी के हिसाब से इसकी कीमत बराबर है। तो मैं उसका साउंड भी आपको सुना देता हूँ। पहले मैं ये जो सस्ता वाला है उसका साउंड आपको सुनाऊंगा, दोनों में सेम वॉल्यूम में रखूंगा और ये 4440 का एम्पलीफायर है उसके ऊपर मैं उसको चला के आपको सुनाऊंगा। तो दोस्तों मैंने इन्हें साउंड चालू किया है। अभी मैं ये पिन डाल रहा हूँ, चालू कर रहा हूँ दूसरा वाला।
तो दोस्तों यही फ़र्क होता है। ये स्पीकर तुरंत आवाज़ पिकअप कर लेता है और वॉल्यूम भी इतना ज़्यादा खोलना नहीं पड़ता और क्लियर साउंड बजाता है। ये बहुत दबा हुआ साउंड बजाता है और वॉल्यूम ज़्यादा खोलना पड़ता है। बस दोनों में यही फ़र्क है दोस्तों। कीमत में तो बहुत ज़्यादा फ़र्क है। मुझे सिर्फ टेस्ट करना था, इसलिए मैंने ये वीडियो बनाया। आपको कैसा लगा कमेंट में ज़रूर बताना।